हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लिए एक बढ़िया सिरप कैसे चुन सकते हैं। आपको कैसे ये पता लगेगा कि आपको जो खांसी आ रही है वो किस तरीके की आ रही है, मतलब किस प्रकार की खांसी आ रही है, उसमें कौन सा सिरप आपको लेना चाहिए। प्लस मैं आपको बताऊंगा कि उसमें कौन सी दवाएं होनी चाहिए जिससे कि आपकी खांसी ठीक होगी और वो दवाएं कैसे आपकी खांसी को कम करती हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जानने से पहले कि हमें कौन सिरप लेना चाहिए, हमें ये जानना आवश्यक है कि जो आपको खांसी आ रही है वो किस प्रकार की आ रही है जिससे कि आप बढ़िया सिरप चुन सकें। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं खांसी कितने प्रकार की होती है। तो खांसी दो प्रकार की होती है। पहला होता है ड्राई कफ और दूसरा होता है वेट कफ। तो ड्राई कफ में आपको आपके मुंह से जो खांसी जब आएगी तो बलगम नहीं निकलेगा, क्योंकि जो ड्राई कफ होता है उसे नॉन प्रोडक्टिव कफ कहा जाता है। इसमें सिर्फ आपके गले में खराश होगी और आपको खांसी आएगी। दूसरा जो होता है वेट कफ, इसको प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। तो प्रोडक्टिव कफ में मतलब वेट कफ में गीली खांसी में आपके मुंह से बलगम आएगा। आप जब भी खांसेंगे तो आपके मुंह से बलगम निकलेगा। तो अब हम देख लेते हैं ड्राई कफ। ड्राई कफ में कौन सा सिरप लेना है, उसमें क्या दवाएं हो सकती हैं। तो जो आप ड्राई कफ के सिरप लेंगे उनमें डेक्स्ट्रोमेथर्फान जो कि कफ सब्सटेंट है ये होना चाहिए। अगर आपको केवल सूखी खांसी आ रही तो आप डेक्स्ट्रोमेथर्फान का सिरप ले सकते हैं। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है, साथ में आपकी नाक जाम है और कभी कभी रनिंग नोज हो रहा है, नाक बह रही है, छींक आ रही है, तो इस केस में आपको ऐसा सिरप लेना है जिसमें डेक्स्ट्रोमेथर्फान, क्लोरफेनामाइन मैलिएट प्लस फेनालेफ्रिन होना चाहिए। तो इससे क्या होगा, आपके डेक्स्ट्रोमेथर्फान से आपकी सूखी खांसी ठीक होगी। क्लोरफेनामाइन मैलिएट क्या करेगा, आपकी रनिंग नोज को ठीक कर देगा, आपको छींक नहीं आएगी, गले में इरिटेशन नहीं होगी, और जो फेनालेफ्रिन होगा आपकी नेजल कंजेशन को ठीक कर देगा, आपकी नाक जो जाम है उसको खोल देगा। अब हम जान लेते हैं कि कौन सी और मेडिसिन है जो सूखी खांसी के सिरप में हो सकती हैं। तो कुछ कफ सप्रेसेंट हैं, जैसे कि कोडीन हो सकता है, डेक्स्ट्रोमेथर्फान हो सकता है, क्लोरफेनामाइन मैलिएट हो सकता है, नोस्काफेन हो सकता है, डाइफेनहाइड्रामाइन हो सकता है। तो ये जो दवाएं हैं ये सूखी खांसी के सिरप में होती हैं। अब हम जान लेते हैं जो गीली खांसी के सिरप होते हैं उनमें कौन सी दवाएं होती हैं। जो गीली खांसी के सिरप होते हैं उनमें कुछ म्यूकोलाइटिक एजेंट होते हैं जो कि आपका जो कफ जमा हुआ होता है, आपके जो सीने में स्पुटम जो जमा होता है बलगम, उसको गीला कर देते हैं, मतलब उसको थोड़ा नरम बना देते हैं जिससे कि वो बाहर आसानी से निकल सके। और कुछ ब्रोंकोडायलेटर होते हैं जो कि आपका जो कफ है, जो आपके अंदर जमा हुआ स्पुटम है, बलगम है, उसको निकलने में मदद करते हैं। क्योंकि जो ब्रोंकोडायलेटर होते हैं वो आपकी जो विंड पाइप है, जो श्वास नली, उसको थोड़ा सा चौड़ा कर देते हैं जिससे कि आसानी से आपका जो बलगम है वो बाहर निकल सके। तो इनमें जो म्यूकोलाइटिक होते हैं जो कि म्यूकोस को पतला करते हैं, उन दवाओं का नाम है ब्रोमेक्सिन हो सकता है, एम्ब्रोक्सल, गुआफेंजीन, अमोनियम क्लोराइड, पोटेशियम सिट्रेट या फिर सोडियम सिट्रेट, ये दवाएं होती हैं। कुछ ब्रोंकोडायलेटर भी होते हैं जैसे कि टर्ब्यूटालिन, सल्ब्यूटामॉल और लीवोसल्ब्यूटामॉल। ये जो ब्रोंकोडायलेटर होते हैं इनके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, जैसे कि अगर आपको इनको लेने के बाद आपको ऐसा लग रहा है कि आपके हाथ पैर कांप रहे हैं, आपके दिल की धड़कन बढ़ सकती है, पल्पिटेशन हो सकता है, तो ये सब इसके साइड इफेक्ट होते हैं। अगर ऐसा होता है तो बहुत ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं होती है। आप थोड़ा खुली हवा में बैठ जाइए, पंखा चालू करके बैठ जाइए, थोड़ी देर बाद ये अपने आप ही ठीक हो सकता है। और अगर आपको ये ज़्यादा होता है तो आप डॉक्टर से मिल सकते हैं, पर अगर ये होता है नॉर्मली तो आपको पंखा चला के जब आप बैठेंगे या फिर खुली हवा में बैठेंगे तो आराम हो जाता है। जो सूखी खांसी के सिरप होते हैं उनके भी कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि आपको नींद आ सकती है, आपको सिडेशन महसूस हो सकता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताने वाला हूँ जो सूखी खांसी होते हैं उसके कुछ एग्जाम्पल, जैसे कि
टस्क्यू DX सिरप आप ले सकते हैं, बेनाड्रिल DR सिरप ले सकते हैं, और आप कोई ऐसा सिरप लेंगे जिसमें कि लास्ट में D या DX लिखा होता है, जैसे कि फेंसिल DX। तो ये जो सिरप होते हैं इनमें डेक्स्ट्रोमेथर्फान होता है, मतलब ये सूखी खांसी के सिरप होते हैं। और जिन सिरप के लास्ट में LS लिखा होता है वो गीली खांसी के और स्पेशली अस्थमा के मरीजों के होते हैं, या फिर उन लोगों के होते हैं जिनको कफ जाम हो गया होता है, कफ आसानी से नहीं निकलता है, सांस फूलने लगती है, तो उन लोगों में लीवोसल्ब्यूटामॉल वाला सिरप दिया जाता है। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।